everyone, welcome to the channel. This is Palak Sharma, and in today's video, we'll be discussing about code for GovTech, C4GT. So, C4GT के बारे में हम सारी चीजें जानेंगे, like what is C4GT, application process क्या होता है, आपको क्या चीज follow करनी चाहिए in proposal, और उसके बाद उससे proposal से पहले क्या contribution period होता है, and contribution period के बाद आपको कैसे project पे work करना होता है, सारी चीजें हम लोग आज के podcast में discuss करने वाले हैं. So, we have with us Siddharth. So, hi Siddharth, kindly please introduce Hello. Yourself. Hi, so I'm Siddharth Banga. I am currently doing my third year CS undergrad at Thapar Institute of Engineering and Technology, Patiala, also known as like Thapar University. So, like when I was in second year, tab maine C4GT ka jo two months ka period hota hai, June and July ka, main tab crack kiya tha. And about that time, I was back then also doing internship at CNH Industrial. And upcoming summers में मैं Barclays के साथ intern करूँगा. And considering that C4GT जब मैंने crack किया था उस relative time पे, I was working with Scala, and right now also I'm working with the Scala tech stack, and that's the tech stack that I've been working on from a while. So it, my major tech stack includes data engineering backend using Scala and a bit of Python as well. So this has been my college journey, exploring different things, and eventually I picked Scala and Python, and more or less that's very much about me. Apart from that, I do debating and these kind of non-tech stuff, towards the poetry, because yeah, that's also important as well, I think. And yeah, that's very much it. So abhi aap mere ko batao ki aapki jo C4GT ki application process hai wo kis type se rehta hai aur usme kya kya cheeze follow karni chahiye is student ko. Okay. तो मैं अपने लास्ट ईयर का बताता हूँ. तो बेसिकली लास्ट ईयर अनस्टॉक पे उन्होंने अपनी रजिस्ट्रेशन ओपन करी थी. सो बेसिकली लाइक द फर्स्ट एंड द वेरी ऑलमोस्ट स्टेप वाज दैट बेसिकली यू गो टू द अनस्टॉक एंड यू रजिस्टर ओवर देयर, एंटर योर डिटेल्स एंड एवरीथिंग. एंड वंस यू हैव डन दैट, तो उनका दे हैव अ वेरी डेडिकेटेड एंड अ वेरी नाइस डिस्कॉर्ड सर्वर. तो लास्ट ईयर दे रोल्ड आउट प्रोजेक्ट्स वेरी फ्रॉम द वेरी इनिशियल स्टेप, एंड देयर वर चैनल्स on Discord server for each project. So the, all the participants who want to contribute in particular projects can go to their channel, talk to their mentors and stuff. Application process was very like GSOC type, ki aap basically jaoge. Wahan pe unhone apni website pe bhi aur GitHub pe bhi, they have listed out organizations. An organization ko pick karke aap unko khologe, and like over there are different projects, so har ek organization offer kar rahi hai. To jo ye organizations ऑफर करती हैं, आप उसके बारे में पढ़ोगे, दे आर मोर लेस बहुत बार गिटहब इशूज ही होते हैं, यू गो थ्रू देम, यू थिंक अबाउट इट, यू एक्सप्लोर कोड बेस, यू गो टू द चैनल, यू टॉक टू योर मेंटर्स. एंड एप्लीकेशन प्रोसेस का जब आप ये वाला पार्ट आपका होता है, देन यू मूव फॉरवर्ड टू द प्रपोजल सबमिशन. तो प्रपोजल सबमिशन आप करते हैं, एंड जैसे जी सॉक में होता है, एंड वो प्रपोजल सबमिशन के पहले जो कॉन्ट्रीब्यूटिंग का पीरियड होता है, that's when you talk to your mentors, mentors interview you, and alag alag stages hoti hain, alag alag cheeze aati hain is process mein. To application round ek major jo starting point hota hai wo unstop pe hi hota hai. To matlab like proposal round ke liye kya tips hain, aapne proposal mein kya kya cheeze aisi hain jo bilkul honi chahiye ek proposal ke liye? To jaise main bata hi raha tha, to hota kya hai, jaise ek bar aapne register kar diya, अब आप एक्सप्लोर करने पे आ गए हो, नाउ यू आर एक्सप्लोरिंग, कि आपने अलग अलग आप देख रहे हो कि कौन सा कोड बेस आपको सूट करता है, क्या टेक्स्ट टाइप आपको सूट करता है, किस प्रोजेक्ट की कितनी रिक्वायरमेंट है. कुछ प्रोजेक्ट हार्ड होते हैं बहुत ज़्यादा, कुछ प्रोजेक्ट्स होते हैं जो बिल्कुल मीडियम होते हैं, एंड कुछ प्रोजेक्ट तो ईजी होते हैं. लाइक यू फिगर आउट फॉर योर सेल्फ. वन थिंग ऑल्सो यू कीप इन माइंड इज कॉम्पिटिशन, बिकॉज एट लास्ट लाइक द इवेंचुअल गोल ऑफ योर इज टू गेट सिलेक्टेड इन अ प्रोग्राम टू कोड फॉर गॉपटेक में, तो उसका भी आप ध्यान रखते हो. तो वो देखते हुए आप कंपटीशन को, इन बड़े सारे पैरामीटर्स को शॉर्ट डाउन करते हैं, चूज द बेस्ट प्रोजेक्ट फॉर योरसेल्फ. एंड वंस यू डू दैट, यू गो टू द चैनल्स, यू टॉक टू मेंटर. एंड हर एक प्रोजेक्ट के अलग अलग क्या कहते हैं मेंटर्स पे डिपेंड करता है कि हाउ दे वांट टू टेक यू. लाइक व्हाट हैपेंस इज अ लॉट ऑफ टाइम मेंटर्स डोंट टेक इंटरव्यू, व्हाट दे डू इज दे सिलेक्ट यू फ्रॉम द बेसिस ऑफ हाउ मच हैव यू कंट्रीब्यूटेड टू द कोड बेस ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन और दैट पर्टिकुलर प्रोजेक्ट. A lot of time mentors don't keep that in criteria. They interview you, alag alag candidates ko. Again, that depends on ki kitne log interested hai har project ke liye. Ek bar ye hota hai. And ye alag alag mentors apne criteria jab dekhte hain ki unko kaise proceed karna hai, tab uske baad
एक जो कॉमन चीज होती है वो हर एक स्टूडेंट को दे हैव टू सबमिट अ प्रपोजल एंड स्टूडेंट्स कैन सबमिट अप टू 3 प्रपोजल्स लाइक वी डू इन जी सॉक. तो 3 प्रपोजल जब आप सबमिट करते हैं आप उनमें से प्रेफरेंस देते हैं, फर्स्ट प्रायोरिटी, सेकेंड प्रायोरिटी, थर्ड प्रायोरिटी. एंड वाइल गिविंग प्रायोरिटी यू कीप इन माइंड कि आप सबसे पहले लाइक व्हाट यू वांट टू डू कि ये मेरा बेस्ट होगा, ये नहीं तो ये वरना ये. इस बात को जब आप ध्यान में रखते हैं जब आप सबमिट करते हैं तो अगेन बहुत बार ये अब पूरा डिपेंड करता है मेंटर्स पे कि वो प्रपोजल को कितना वेटेज देना चाहते हैं. बहुत बार होगा कि वो बिल्कुल भी प्रपोजल को नहीं देंगे वेटेज. दे वुड डिपेंड अपॉन योर इंटरव्यू एंड योर कॉन्ट्रीब्यूशंस एंड अ लॉट ऑफ मेंटर्स विल डू कंसिडर योर प्रपोजल, विल गो थ्रू इट एंड देयर इज अ क्राइटेरिया, देयर इज अ पॉसिबिलिटी दैट दे वुड गेट गिव इट अ लॉट ऑफ वेटेज. वन थिंग दैट आई वुड लाइक टू सजेस्ट टू एवरीवन इज कि When I'm saying these things, I don't mean that you should not pay attention to your proposal. It's very essential to pay attention to your proposal. You never know how it turns out and how it turn ends to be. So, like the thing is that if you are genuinely interested for a thing, you have to give your best. And the proposal is a very major, significant, and an official part. Whereas interviews are not. Interviews are something जो interviewers जो होते हैं अपने personal level पे लेते हैं because it's upon them if they want to take or not. तो जब आप प्रपोजल सबमिट करते हैं ये सब पूरा प्रोसेस खत्म हो जाता है एंड वंस यू आर सबमिटेड देन यू कैन हॉल्ट, यू कैन टेक अ ब्रेक. रिजल्ट्स देन आएंगे एंड जो कंट्रीब्यूशन का जो पीरियड होता है दैट गोज थ्रू अगेन. अब क्या होगा कि अलॉट ऑफ टाइम जो इंटरव्यूअर्स होते हैं या फिर जो प्रोजेक्ट के मेंटर्स होते हैं वो शायद आपका इंटरव्यू लें वंस यू आर सबमिटेड द प्रपोजल. तो अगेन दैट वेरीज फ्रॉम अ प्रोजेक्ट टू प्रोजेक्ट. इस साल व्हेन आई वेंट थ्रू दिस ईयर्स डायरेक्टरी सो इस साल they have put a 25% of the criteria on the public contributions that the students have done. So I will explain this what these are. So basically like as C4GET organized by Samagra, so they have their own platform now, their own website. Right, they list out projects जो organizations हैं and उनके जो open issues हैं एंड स्टूडेंट्स गो देयर, वो कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं. बहुत होते हैं आसान भी होते हैं टफ भी होते हैं, वो उस पर कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं एंड दे गेट डीपीजी पॉइंट्स और डिजिटल पब्लिक गुड्स पॉइंट्स. इन डीपीजी पॉइंट्स को यूज करके उनका एक हर मंथ का एक लीडर बोर्ड बनता है एंड स्टफ. तो बिकॉज समग्र जो ऑर्गेनाइज करवाती है उनका एक एम है और C4GET उसका पार्ट है टू फॉस्टर ओपन सोर्स कल्चर इन DPGs, डिजिटल पब्लिक गुड्स. तो इसमें क्योंकि उनको ये फॉस्टर करना है, एक ही कल्चर को इंटीग्रेट करना है उसमें, तो इसलिए वो ये क्रिएट कर रहा है उन्होंने लीडर वर्क पर मंथ बाय मंथ. तो इस साल वो 25% क्राइटेरिया उसको भी दे रहे हैं कि एक स्टूडेंट जो इतने महीनों से C4GET को लुक आफ्टर कर रहा है और कॉन्ट्रीब्यूट करता आ रहा है तो उसकी वो जो कॉन्ट्रीब्यूशन होंगी वो वेस्ट नहीं जाएगी. एंड अलॉट मैंने जितना देखा था जो ऑर्गेनाइजेशन वहाँ पे लिस्टेड हैं जिनके ओपन इश्यूज वहाँ पे लिस्टेड है वही मोर और लेस C4GET के ऑफिशियल प्रोजेक्ट्स में भी लिस्टेड होगी. इस साल 1 अप्रैल को दे वुड रोल आउट द प्रोजेक्ट्स एंड 8 अप्रैल से एप्लीकेशंस ओपन होगी एंड उससे पहले स्टूडेंट्स आर एनकरेज्ड कि वो जाए और उसी जो ओपन इश्यूज हैं जो उनकी समग्र कोड फॉर गॉवटेक की वेबसाइट पे लिस्टेड है उनको जाए, उनको देखे कर सकते हैं. तो वो बिल्कुल कॉन्ट्रीब्यूट करें, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर करेगा और सिर्फ 25% वेटेज में तो करेगा ही करेगा परंतु as well as when you are talking to your mentor and you are approaching them and when you talk to them that I have contributed at here then they would quite intrigued by you and they would give up much more higher priority than other candidates when you have already contributed. लाइक आपके पास एक प्रूफ ऑफ वर्क होगा जिससे उनका ट्रस्ट आपके ऊपर बिल्ड होगा मेंटर्स का, राइट? तो C4GET के लिए कोई एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है कि मतलब कौन एलिजिबल है जो पार्टिसिपेट कर सकते हैं? तो आई रिमेम्बर लास्ट ईयर और इस साल भी तो देयर मेन टारगेट ऑब्वियसली ऑब्वियसली स्टूडेंट्स, तो स्टूडेंट्स जो हैं बट उसके साथ साथ जो फुल टाइम एम्प्लॉयज हैं दे वर ऑल्सो देयर लास्ट ईयर एज वेल एज दिस ईयर. जो फुल टाइम एम्प्लॉयज हैं दे कैन ऑल्सो फिल इन एंड गेट इन्वॉल्व एंड बिकॉज उनका जो मेन एम है दैट्स टू फॉस्टर ओपन सोर्स कल्चर एंड ऑब्वियसली आई थिंक दैट अगेन डिपेंड्स फ्रॉम प्रोजेक्ट टू प्रोजेक्ट. But students get slightly higher advantage. But yes, this program is open to full-time employees as well. राइट. तो आप मेरे को बताओ कि आपका कैसे एक्सपीरियंस रहा जब आपने C4GET में पार्टिसिपेट किया, उसके बाद आप जिसे सेलेक्ट हो गए, फिर आपका प्रोजेक्ट्स वगैरह में कैसे एक्सपीरियंस था? सो लाइक वन थिंग कि तो
what Samagra and what C4GT is all about, that code for GovTech, when we say that, so gov word aata hai. So a lot of times what we think is that we are contributing to the government's projects, which is actually true, because like what happens is, so India ke andar there are a lot of projects and there are a lot of organizations jo ki open source apne projects ko karte the, and uspe uske upar projects bante hain. Like my project where I contributed was Sunbird et karke hai, and Sunbird et ka jo project tha uske upar bana hua hai government of ministry of education ka diksha project jo NCERTs ko wo karta hai, hamari app bhi hai, to wo uske upar bana hai. So actually when I was contributing to that project, indirectly I was contributing to government's project only, which was diksha project. So that's something which is very fascinating in itself, that motivates students to contribute, because you are actually doing something for the government and for the government project, for the country itself. So when I was when I filled out and the whole process happened and I got selected eventually, and when I entered, I also like they had an induction week or 1 week where they explained everything, how the things are going to work, the common workshops. And to be very honest, very basic they started, like how to use even GitHub. So they started from there, they took it to advanced, thoda. They explained what DPG exactly is. So digital public goods are basically, if we go by the words, digital public goods. So government's projects which are digitally public goods, like as if we cut by the words. So these projects are public goods which eventually people use. So you are contributing to them. And then my period started, and again from mentor to mentor that varies, that how many times, like mentor is gonna meet you every day or once in a week or twice a week or what the metric is, that decided by the mentor himself or herself. Moving forward with the project, my mentor was quite a senior person. So in my particular project, I was not getting like my mentorship was limited to once a week or something. But in my fellow projects and other students I've interacted with, their mentorship was quite like by the twice or thrice a week, and by multiple mentors as well. So as that thing was passing by, फिर उसके बाद एक आएगा आपका midterm evaluation by the end of the first month. तब आपको एक presentation देनी होगी, that what your progress has been, what's your understanding of the project, and how are you planning to move forward with it, कि next month में आप complete कर पाओगे. शायद इस साल 3 महीने का है Code for GovTech, last year मेरे उसमें 2 months का था. And आपका क्या रहेगा पूरा का पूरा, तो आप ये प्रेजेंट करते हो कि मैं ऐसे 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 उसको फॉरवर्ड लेके जाऊंगा. तो जब एक बार ये हमने स्टार्ट किया, उसके बाद फिर एंड ऑफ द मंथ में आया. उससे पहले वो अलग अलग बीच में दे डू वर्कशॉप, दे डू ऑफलाइन मीट्स एज वेल, जो अलग अलग डायलॉग्स होते हैं DPG अगेन समग्र ऑर्गेनाइजेस. तो उधर वो स्पेशल एक्सेस भी देता है फॉर एप्लीकेंट्स हु हैव क्लियर्ड कोड फॉर GovTech. So you attend them, you do networking, and the whole experience in itself is quite like very interesting, that you are getting a chance to meet with different personalities who are into this field from a really long while. So ye sab hoti hai, networking hoti hai, and it's a charm in itself. By the end of the coding period, there is again another evaluation. Is evaluation mein basically aap present karte ho ki what have you done and how it has been, and ये फिर उसके बाद जो स्टाइपेंड भी इसमें इन्वॉल्व होता है. तो लास्ट ईयर हमारा 1 lakh rupees स्टाइपेंड था. हाफ ऑफ द स्टाइपेंड वाज रिलीज्ड आफ्टर द फर्स्ट मिड टर्म इवैल्यूएशन, एंड द रेस्ट ऑफ इट वाज रिलीज्ड आफ्टर द फाइनल वन. एंड मेंटर इज द वन हु मार्क्स दैट इफ यू हैव डन द वर्क प्रॉपरली एंड इफ यू शुड बी ग्रांटेड स्टाइपेंड. यूजुअली हो जाता है अनलेस कि आप बिल्कुल ही प्रोजेक्ट पे कॉन्ट्रीब्यूट ना करो, तब शायद मुश्किल आ सकती है, लेकिन ओवरऑल दैट्स अ it goes around like end of the coding period tak. Right. To matlab ye cheez jo evaluation wala part hai wo aapka basically isliye jisse jo bachcha select hone ke baad work karta rahe acche se, otherwise to select hone ke baad ha. But like ek apne aap mein wo bhi hota hai ki jab aap ek actually agar aap ek baat sochein to in organization ke open issues hain, and you are getting money as well as mentorship
क्रिएट अ पी आर एंड टू कॉन्ट्रीब्यूट. सो उससे बढ़िया मेरे ख्याल से कुछ हो नहीं सकता कि right. आपकी ओपन सोर्स कॉन्ट्रीब्यूशन भी हो रही है उसके साथ साथ यू आर गेटिंग पेड फॉर दैट. सो इट्स वेरी ग्रेट. राइट, तो क्या क्या बेनिफिट्स रहे हैं आपके लिए मतलब C4GT के अपार्ट फ्रॉम दिस स्टाइपेंड, लाइक आपका बिफोर एंड आफ्टर एक्सपीरियंस कुछ हो C4GT से रिलेटेड जिससे आपको ज्यादा बूस्ट दिया हो आपके करियर को और रिज्यूमे को? सो लाइक व्हाट आई एम कॉन्फिडेंट अबाउट इज दैट समग्र द ऑर्गेनाइजेशन हु इज लाइक वेरी सीरियस अबाउट दिस. जो कोड फॉर गॉप्टिक है दे ऑर्गेनाइज मीटअप्स, दे ऑर्गेनाइज डायलॉग्स, अलग अलग चीज़ें वो मैं उनके कॉन्टैक्ट में जितने भी लोगों के साथ रहा हूँ दे आर वेरी मोटिवेटेड टू टेक दिस फॉरवर्ड. एंड द फैक्ट गिवन कि अभी ये बिल्कुल इनिशियल स्टेज पे है बट दिस इज गोइंग टू बी अ बिग थिंग इन इंडिया विच आई थिंक लाइक राइट नाउ ऑल्सो इट इज ऑलरेडी इज बट दिस इज गोना बी वेरी बिग लाइक आज से कुछ एक दो साल बाद देखोगे. तो उसका एक बहुत कुछ फ्यू रीजंस हैं लाइक विच आई रियली थिंक इज कि व्हेन स्टूडेंट्स अप्लाई फॉर दिस एंड दे कॉन्ट्रीब्यूट टू द प्रोजेक्ट एक अपने आप में इतने बड़े कोड बेस को एक्सेस करते हो आप एक मेंटरशिप के अंडर. मेंटरशिप उनकी जो एक्चुअली जिन्होंने कोड बेस क्रिएट किया है जो एक्टिवली कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं इसमें, क्योंकि जो ऑर्गेनाइजेशन हैं जैसे फॉर एग्जाम्पल मेरी जो सनबर्ड एड थी, सनबर्ड एड के प्रोजेक्ट थे दे वर हैंडल्ड बाय द कंपनी बाय द नेम ऑफ टेकरी टेक्नोलॉजीज. आई एम श्योर कि इस साल भी उनका होगा. तो टेकरी टेक्नोलॉजीज के जो मेंटर्स थे वो वही उन्होंने बनाया है उनको उसको उस प्रोजेक्ट को एंड दे आर द वन जो आपको मेंटर भी करते हैं. तो एक वो अपने आप में ही लर्निंग एक्सपीरियंस को आप देखोगे तो इट्स वेरी एक्सपोनेंशियल थिंग, क्योंकि आप कोड बेस को तो एक्सेस कर ही रहे हो उसके साथ साथ आप कॉन्ट्रीब्यूट कर ही रहे हो बट उसके साथ साथ जो एक आप एक फ्लो में जुड़े रहते हो वो अपने आप में आई थिंक इट्स वेरी क्रूशल. एंड डेफिनेटली मेरे बार्कलेज के इंटरव्यू में भी वी टॉक्ड अबाउट माय कंट्रीब्यूशन दैट आई डिड. सो एक जब रिज्यूमे में भी आप उसको ऐड करते हो कि व्हेन यू हैव एक्चुअली कंट्रीब्यूटेड टू गवर्नमेंट्स प्रोजेक्ट और समथिंग ऐसे करके इट लेज आउट अ वेरी इम्पैक्टफुल इन अ वेरी इम्पैक्टफुल वे. तो अभी आप अपनी एक बार कॉलेज की जर्नी के बारे में बताओ कि आपने जैसे स्टार्ट किया कॉलेज के फर्स्ट ईयर के बाद में तो कैसे आपको C4GT के बारे में पता चला या आपको कोई ऐसे सीनियर्स मिले जिन्होंने आपको गाइड किया, तो आपकी जर्नी किस टाइप की रही है? तो बेसिकली लाइक ऐसा बहुत बार ऐसा होता है कि व्हाट वी थिंक इज आई एम नॉट आई वोंट से कि आई एम द बेस्ट पर्सन इन टेक. आई ट्राई टू बी बट दैट्स द थिंग आई डोंट थिंक सो दैट कोई भी टेक में बेस्ट हो सकता है. सब सीख रहे हैं एंड सबको सीखते रहना चाहिए. उसी के साथ साथ आई स्टार्टेड माई कॉलेज एंड आई वॉज अ ह्यूमैनिटीज़ गाय. मैं आर्टिकल्स लिखता हूँ, आज भी लिखता हूँ. मैं थोड़ा डिबेटिंग करता था, आज भी करता हूँ. दैट्स द स्पेक्ट्रम ऑफ मी. आई नेवर थॉट फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर कि आई विल एंड अप डूइंग समथिंग इन टेक बट इवेंचुअली आई डिड. आई स्टार्टेड माई जर्नी. आई वॉज ओपन टू एक्सप्लोरिंग न्यू थिंग्स. वन थिंग दैट आई फाउंड अबाउट माई सेल्फ इज दैट आई एम नॉट वेरी स्ट्रिक्ट टू लाइक एक रोड को ही पकड़ लिया तो पकड़ लिया और उस रोड पर ही चलेंगे जो उस पर सब चल रहे हैं. व्हाट आई थिंक अबाउट माई सेल्फ कि मैं थोड़े रिस्क ले सकता हूँ और मैं रिस्क ले लेता हूँ, क्योंकि जब ये काफ़ी ज़्यादा मेरे साथ जर्नी में ऐसा रहा कि जब मैं ह्यूमैनिटी साइड में था आई हैड अ वेल एस्टैब्लिश्ड पाथ फॉर माई सेल्फ. लाइक आई वॉज जजिंग ऑक्सफर्ड एंड कैम्ब्रिज की डिबेट्स एज वेल. तो उसमें बट आई वॉज समथिंग कि व्हेन आई एम ऑलरेडी डूइंग कंप्यूटर इंजीनियरिंग, व्हेन आई एम ऑलरेडी डूइंग इंजीनियरिंग फॉर द सेक ऑफ बीटेक फॉर समथिंग, व्हाई नॉट एक्सप्लोर टेक एज वेल. सो दैट्स वेयर इट वेंट डाउन द लाइन एंड आई स्टार्टेड डूइंग पाइथन. ऑफ कोर्स सेकेंड सेमेस्टर में सम डीप लर्निंग एंड ये सब मैंने एक्सप्लोर किया. उसके बाद आई वॉज वर्किंग ऑन अ रिसर्च पेपर, उसके अंदर थोड़ी डेटा की हैवी लिफ्टिंग करनी थी तो उसके लिए मैंने स्पार्क यूज़ करी. ओवर देयर आई यूज स्काला एंड देन आई वॉज वेरी इंट्रूव्ड बाय द लैंग्वेज स्काला इट सेल्फ, वेयर इट केप्ट मी रियली टाइट एंड आई केप्ट एक्सप्लोरिंग स्काला ओनली. उसके बैक एंड फ्रेमवर्क या फिर बाकी डेटा इंजीनियरिंग का जो एनवायरमेंट है फ्लिंक हो गया, तो ये सब मैं करता रहा. उसके बाद मैं इंटर्नशिप्स के लिए बहुत ओपनली देख ढूंढ रहा था. लिंक्डइन पे मेरे को ऐसा फील हुआ कि आई हैव केम टू अ पॉइंट वेयर आई नो हाउ टू अप्रोच एंड कोल्ड ईमेलिंग कैसे करनी है और कोल्ड मैसेजिंग कैसे करनी है. तो मैं वो काफ़ी करता था एंड आई सिक्योर दो तीन ऑफर्स फॉर इंटर्नशिप समर इंटर्न करने के लिए बाय द एंड ऑफ माई सेकेंड ईयर कोल्ड ईमेलिंग कर करके. तो मेरे पास दो तीन ऑफर थे एंड उसमें से मैंने एनालाइज कर करके CNH इंडस्ट्रियल इज़ अ वेरी जाइंट इन एग्रीकल्चर टेक. So, उधर आई गॉट अ चांस टू
इंटर्न इन स्काला ओनली। तो मैं गुरुग्राम 2 महीना मैं वहाँ पे इंटर्न कर रहा था। उसी के साथ साथ मेरे को लाइक हमारा जो कॉलेज है वो बहुत ज़्यादा मेल्स भेजता रहता है अबाउट डिफरेंट अपॉर्चुनिटीज ऑफ कैंपस एंड यू नो अपॉर्चुनिटीज लाइक कोड फॉर गॉवटेक। तो उन्होंने भेजी थी एंड उसमें से मैंने देखा, अनस्टॉप पे गया, थोड़ा थोड़ा देखता रहा, गिटहब पे गया, उधर मैंने प्रोजेक्ट्स देखे, कुछ प्रोजेक्ट मेरे को इंटरेस्ट करे मेरे टेक स्टैक के हिसाब से। तो दैट्स वेयर आई अप्लाइड। एंड वन थिंग आई वुड लाइक टू से कि मैं CNH में इंटर्न भी कर रहा था, उसके साथ साथ में ये भी कर रहा था, तो इट वॉज मैनेजेबल। इट्स नथिंग लाइक कि तुम एक ही करते रहोगे तो उसमें दिक्कत आएगी, ऐसा नहीं है। फिर मैंने वो किया, फिर इवेंचुअली वंस आई कम्प्लीटेड माई इंटर्न, वंस आई कम्प्लीट कोड फॉर गॉवटेक, फिर उसके बाद थोड़ा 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 करते रहे। उसके बाद ऑन कैंपस कंपनीज जैसे आती हैं, तो ऑन कैंपस कंपनीज आई, तो उधर आई फाइनली इंटरव्यूड एंड गॉट सिक्योर्ड इंटर्नशिप एट बार्क्लेज फॉर द अपकमिंग समर। बट व्हाट आई थिंक इज कि एट दिस पॉइंट ऑल्सो इफ यू सिक्योर एनी इंटर्नशिप और समथिंग, यू शुड नॉट स्टॉप लर्निंग, लाइक दैट्स अ पाथ दैट यू शुड कीप गोइंग ऑन। That was good to know about. Your journey is very inspiring, Siddharth. So that was it about the podcast. I hope कि सब लोगों को सारी चीजें समझ में आ गई होंगी, like about C4GT and all. So thank you so much for coming to this podcast. Do you want to give any advice to the audience as an end note? Advice would be like one thing I would say is ki don't apply just for sake of it. Like when you apply and when you look forward to the program, what I think is ki keep yourself open to learning. Like don't be like ki maine mera clear ho gaya hai to mera clear ho gaya. Like on a very honest note, it's a very great learning opportunity. शायद ये बात हम अभी realize नहीं करेंगे, लेकिन जब आप काम कर रहे हो ना, अगर आप अच्छे से काम करते हो, आप थोड़ी शिद्दत से काम करते हो, व्हाट यू विल रियलाइज इज कि इसके अंदर लर्निंग बहुत है। एंड ऑन अ वेरी ऑनेस्ट नोट, आई एम नॉट वेरी श्योर, या देर इज अ पॉसिबिलिटी कि आप शायद कोड फॉर गॉवटेक करके उसके नेम से आप कहीं पे कुछ पिक कर लें, कोई और इंटर्नशिप या कहीं पे भी, लेकिन जो आप इससे लर्निंग सीखोगे उससे आप डेफिनेटली इसको यूज करके और भी जगह अपॉर्चुनिटीज ग्रैब कर सकते हो। एंड इवन अगर आप इसमें अच्छा करते हो, तो आई हैव सीन पीपल अराउंड मी अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन में जो यहीं पे इंटर्न पिक कर लेते हैं जिन ऑर्गेनाइजेशन में कर रहे होते हैं। सो दैट डिपेंड्स फ्रॉम पर्सन टू पर्सन, बट इन एनी केस बी ओपन टू लर्न, लाइक एंड इट विल गिव यू अ बूस्ट इन लॉन्ग टर्म। Thank you so much for coming to this podcast, Siddharth. Bye. Bye, bye. Thank you. Bye.